एक घने जंगल में एक खूबसूरत सब्ज तोता रहता था। उसके पर ज़मरुद की तरह चमकते थे। वो बहुत प्यारी आवाज में गाता था और सारे जानवर उसकी आवाज सुनकर खुश हो जाते थे। लेकिन तोते का एक मसला था, वो खुद को सबसे बेहतर समझता था। वो अक्सर दूसरे परिंदों का मजाक उड़ाता था। एक दिन जंगल में तेज आंधी आई, दरख्त जोर जोर से हिलने लगे, आसमान पर काले बादल छा गए। तोता घबरा गया और एक मजबूत दरख्त तलाश करने लगा, लेकिन जिस दरख्त पर वो रहता था वो कमजोर था। तेज हवा से उसकी शाख टूट गई। तोता जमीन पर गिर पड़ा, उसके पर जख्मी हो गए, वो उड़ नहीं सकता था। जंगल के दूसरे परिंदों ने उसे देखा। ये वही परिंदे थे जिनका वो मजाक उड़ाता था। एक नन्ही चिड़िया उसके पास आई। उसने कहा, तुम फिक्र न करो, हम तुम्हारी मदद करेंगे। सब परिंदे मिलकर उसके लिए पत्ते और टहनियाँ ले आए। उन्होंने उसके लिए महफूज जगह बनाई। चंद दिनों में तोता ठीक हो गया। तोते को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने सबसे माफी मांगी। उस दिन के बाद वो सबके साथ मोहब्बत से पेश आने लगा। अब जब वो गाता था तो उसकी आवाज में गुरूर नहीं बल्कि शुक्र होता था, और उसके इर्द गिर्द सच्चे दोस्त होते थे।